मित्रों, बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में ये सहदेवी, ये देखें सहदेवी है, सहदेवी खाली जगह में सड़कों के दोनों तरफ अपने आप हो जाती है। पहले उत्तर भारत में बहुत ज्यादा होती थी, लेकिन अब वहां के किसानों ने इसमें केमिकल लगा लगा के इसको नष्ट कर दिया है। तो ये देखें, इसका गुलाबी फूल होता है इस तरह से, ये देख लें। तो ये किसके लिए मैं आया था आपको बता देता हूं। डायबिटीज जिनको 400 साढ़े 400 500 हो गई है, उसको 21 दिन में कैसे मैनेजमेंट और कंट्रोल किया जाए। तो ये देखें, इसके पत्ते देख लें पहले। देखिए ये इस तरह से पत्ते हैं और इस तरह से इसके गुलाबी कलर के फूल आते हैं और देखिए कितनी है यहां पर। तो अब मैं प्रयोग बताने जा रहा हूं इसकी। मित्रों, ये जड़ को निकाल लें और इस तरह से, अभी मौसम है इसलिए मैं बता रहा हूं, निकाल सकते हैं इसको। इसकी 10 ग्राम जड़ ले लें और साफ कर लें अच्छी तरह से। उसमें 4 काली मिर्च मिला लें और बहुत बारीक पीसें। पीसने के बाद में मित्रों, गाय के दूध 200 ग्राम या 250 ग्राम से सेवन करेंगे और केवल 21 दिन सेवन करना है। तो 400 साढ़े 400 500 जिनकी शुगर लेवल है वो नीचे घटकर 21 दिन के अंदर 150 पे आ जाएगा। ये बहुत सीधा साधा सरल उपाय मैंने बताया है। एक बार ये देखें, इसकी पहचान, इसका नाम है सहदेवी और इसका बॉटेनिकल नाम है बर्नोनिया साइनेरिया। तो बर्नोनिया साइनेरिया के नाम से आप अपनी अपनी प्रादेशिक भाषाओं में इसका नाम जान सकते हैं। एक बार और दिखा देता हूं। हाँ, इसकी जड़ में से बहुत चंदन जैसी खुशबू आती है मित्रों। जब आप सूंघेंगे तो चंदन जैसी खुशबू आएगी। ये पहली पहचान है। मैं आज इसका एक ही उपयोग बताने के लिए आया था, क्योंकि कई मित्रों बोल रहे थे कि सहदेवी का दोबारा बनाएं और ऐसे समय में बनाएं जब फूल आ रहा हो और पत्ते भी आ रहे हो। तो मैं पिछली बार भी बनाया था, लेकिन वो अच्छा क्लियर नहीं बना था, इसलिए मैंने दोबारा बनाया। तो फिर बता देता हूँ, इसकी जड़ 10 ग्राम, 4 काली मिर्च पीस लें और पीसने के बाद में गौ दुग्ध के साथ सुबह सुबह केवल 21 दिन प्रयोग करेंगे तो डायबिटीज शुगर जिनकी 400 साढ़े 400 500 है 150 पे आ जाएगी। मैं अब अधिकतर सीधे साधे सरल उपाय बताता हूँ, आप करके उनका फायदा लें। मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।